इम्पोर्टेंट, सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट हमारा सर्वाइकल स्पाइन है एज पर पेशेंट व्यू, पेशेंट के हिसाब से, एंड एज पर थेरेपिस्ट व्यू, एंड एज पर कॉम्प्लिकेशन व्यू। मतलब सबसे ज्यादा पेशेंट हमें सर्वाइकल स्पाइन के मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसमें मोबिलिटी बहुत ज्यादा है इन कंपैरिजन टू सर्वाइकल स्पाइन, थोरेसिक स्पाइन एंड लंबर स्पाइन। सर्वाइकल स्पाइन पूरी तरीके से हम घुमा सकते हैं सर्कमवेंट्री, लंबर को नहीं घुमा सकते। थोरेसिक में तो लेस मोबिलिटी एंड मोर स्टेबिलिटी। ठीक है, समझ में आया? एंड कॉम्प्लिकेशन का मतलब है कि हमारा जो ये बीबीआई आर्टरी है, इसमें कंप्रेशन हो सकता है, तो उससे पेशेंट को काफी कॉम्प्लिकेशन हो जाएगा। ध्यान देना, सर्वाइकल स्पाइन में बहुत ध्यान देने की जरूरत है। इसमें कंप्रेशन हो गया तो देयर विल बी मोर कॉम्प्लिकेशन, बहुत कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं पेशेंट